सारी बातों की गांठ बांध माँ मैं संग अपने ले आई थी। पर ना जाने क्यों इस घर में भी और उस घर में भी मैं ही पर आई थी। हर काम मैं करना चाहती हूँ जो मुझे नहीं भी आता है, पर थोड़ी भी गलती हो जाना जैसे यहाँ गुनाह हो जाता है। क्या यही सिखाया माँ ने तुम्हारी, क्या यही सिखाया माँ ने तुम्हारी, हर रोज मुझसे सब कहते हैं। सब छोड़ आई जिनकी खातिर वो भी अक्सर चुप रहते हैं। थैंक यू।